लोग हैं जो सहयोग प्रदान किए हैं, कर रहे हैं। मारुति मंडल परिवार सदैव सर्व समाज के लिए, खिलाड़ियों के लिए, बच्चों के लिए, विकलांगों के लिए ₹1000 दे दो। मिल जा रहा भाई। मूल खाओ तो समाप्ति। हम लोग ध्यान दो पीछे लेगा, पूरा बॉल में जाएगा, पूरा बॉल में।
चल चल मिल लो, चल फ्लिक कर। बहुत बढ़िया। दादा पूरा सटा, पूरा सटा। नहीं कटेगा, नहीं कटेगा। मार बे, मार मार। पीछे और भाई धीरे Nah, ini yang ke sana. काय की पासून सामने एक गोल लागतं तर गोल ठीक म्हणतात नहीं रे ठीक gila lama
आवाज दो तो बात की पूछा थे लगाओ रे फेतड़ फेतड़ गाली वाली मत दीजिए चुपचाप भीड़ पार ना करबे यार पीछे आओ जाओ बचा एक बार लाल लाल बत्ती मोमबत्ती दिखाओ मारुति मंगल फुटबॉल प्रतियोगिता ये जो महिला पदाधिकारियों का मंच बना हुआ है उसमें उनका आगमन हो गया है। साथ ही महिला दर्शक भी आ रहे हैं, तो जो भी पुरुष जन वहाँ पर बैठे हैं कृपया करके उस स्थान को खाली कर दें। लंबा चलता है ना जो पश्चिमी गोल पोस्ट है उसके ठीक दाएं तरफ महिला पदाधिकारियों का मंच बना हुआ है, वहाँ पुरुष दर्शक बैठे हुए हैं, उसे खाली कर देंगे। पीछे गए वाह यार टकला ओह मिस किया नहीं वो भी मार के नहीं ली मैंने मार के निर्धारित समय अवधि
हमारे मारुति मंगल परिवार के केंद्रीय अध्यक्ष विक्रम महतो जी का संचालन समिति के मंच पर आगमन हुआ। हम संचालन समिति की तरफ से इनका अभिनंदन करते हैं, स्वागत करते हैं। ऐसा ही मौसम रहे ना तो ठीक है, थोड़ा थोड़ा बारिश में कुछ हाथ मेरा कटवा गया। अगले मुकाबले के लिए दीपू रांची और AFC अरगोड़ा दोनों ही टीमें मैदान में प्रवेश कर चुकी हैं। बस पहला मुकाबला का परिणाम टाई ब्रेकर से आ जाए, फिर अगला मुकाबला चालू हो जाएगा। वाला रास्ता है ना सर, इतना तो
कमेंटेटर नहीं होते कमेंटेटर तो नहीं आया कोई। यहाँ अपने में केरले में कर रहे थे। कीपर चेंज हुआ और जबरदस्त इसका गोल को सेव कर दिया। अब तो गरम लगता है। हमार घर बटे पानी में ठंडा वो गाड़ी पूरा ठंडा हमार घर बटे धूप बस 1 घंटा पानी ना आवे घर बांधे घर हवा भी नहीं लगा कमर में दर्द रह रहा भूख लगाएंगे अब सस्ता निकलो गोल मारने के लिए जाते हुए सस्ता निकलो माइको मैंने बोल रहा है भैया ये लोग का